हेलो गाइस, तो आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की जो जर्नी होने वाली है वो मैंने ट्रेन झेलम एक्सप्रेस, जो कि 11077 नंबर इसका ट्रेन नंबर है। तो ये मैंने अराइव की थी फरीदाबाद से, और मुझे जहाँ आना था ये अपने अम्बाला कैंट पे आना था। तो इसके सफ़र में सारे के सारे जिसके कोचेज है, इसके ICF कोचेज है, इंटेग्रल कोच फैक्ट्री। तो इसको इस कोच के मुताबिक और LHV कोच के मुताबिक इसकी स्पीड बहुत डाउन दिखी गई मेरे को, बिल्कुल मतलब स्पीड पकड़ ही नहीं थी। 98, 100, 100 आप वीडियो में भी देख सकते हो। और लास्ट टाइम मैंने सचखंड एक्सप्रेस में सफ़र किया, उसकी स्पीड तो मुझे नंबर होने लगी, 130 किलोमीटर की स्पीड से गाड़ी चली वो पूरी पूरी।